तो गाइस मैंने कबाड़े से लाया ब्लूटूथ स्पीकर मात्र 30 रुपए में और इसका कंडीशन भी बिल्कुल ठीक ठाक है। बस स्पीकर थोड़ा सा फटा हुआ है। चलो इसे खोल कर देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। और खोलने पर तो इसका काफी ज्यादा बुरा हाल हो चुका है। इसमें कागज भी लगाया गया है, यानी कि पहले से रिपेयर किया जा चुका है। और बैटरी का एक वायर भी टूटा हुआ है। चलो इसे फिक्स करते हैं, लेकिन उससे पहले हमें इसे साफ सुथरा करना पड़ेगा क्योंकि काफी ज्यादा गंदगी है। और इसके हमने वायरों को भी जोड़ दिया, इसे चार्ज लगाकर 5 मिनट तक छोड़ दिया है। तो चलो अब ट्राई करके देखते हैं। लेकिन सर्किट को चालू करने पर सर्किट में कुछ भी हलचल नहीं हुआ और बैटरी को चेक करने पर बैटरी एकदम से बेकार है। इसे निकाल कर हम अपना वाला बैटरी लगा देंगे इसमें, और इसका वोल्टेज एकदम ठीक ठाक है। चलो इस सर्किट के वायरों को इस बैटरी के साथ जोड़ देते हैं, लेकिन फिर भी चालू करने पर इसमें कुछ हलचल नहीं हुआ, यानी कि ये सर्किट खराब है क्योंकि स्पीकर टकाटक काम कर रहा है।